कलबल करुछि घन कुहुड़ी नहीं 11टी जिला को वार्निंग जारी 50 मीटर पर्यंत खसीपारे भिजिबिलिटी। तेबे एने सूचना देइछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। तेबे आसंतु एने संपूर्ण खबर जानिबा, किंतु ता पूर्व वीडियोटी को लाइक करी चैनलटी को सब्सक्राइब करी घंटी चिन्ह को दबाई ऑल उपरे क्लिक करंतु, जहा द्वारा लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना आपण आम चैनल रे सर्वप्रथम देखि पारिबे। तेबे चलंतु लेट न करी खबर उपरे नजर पकाइबा। तेबे सूचना अनुसार राज्य रे शीत सामान्य कमिथिले भी घन कुहुड़ी प्रभाव देखा मिली। तेबे सकाळु सकाळु विभिन्न स्थान में घन कुहुड़ी होईछि, फल लोके कलबल हेउथुबा बेले यातायात बाधाप्राप्त होईछि। तेबे आज 11टी जिला को घन कुहुड़ी नहीं पाणीपाग विभाग सतर्क कराइछि। अनुगुल, मयूरभंज, केन्दुझर, ढेंकानाल, कटक, नयागढ़, खोर्धा, कंधमाल, कलाहांडी, रायगड़ा एवं कोरापुट जिले में घन कुहुड़ी संभावना रही। एपरिक 50 मीटर पर्यंत भिजिबिलिटी खसी जाइपारे। सेहीपरि आसंता 5 और 6 तारिख आड़क राज्यर किछि अंचल में वर्षा संभावना रही। सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, केन्दुझर एवं मयूरभंजर गोटे दुईटी स्थान में हालुका वर्षा संभावना थिबा पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि। तेबे रातिर तापमात्रा रे विशेष परिवर्तन नथिबा बेले एबे स्वाभाविक ठारू अधिक रहिबो तापमात्रा। किछि स्थान में 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत राति तापमात्रा अधिक रहिबा नै पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि। एबे गत 24 घंटा मध्य राज्यर विभिन्न स्थान में कुहुड़ी लोकंकु नाकेदम करिछि। ढेंकानाल एवं तालचेर रे अति घन कुहुड़ी जोगो दृश्यमान दूरता यथाक्रमे 30 मीटर और 40 मीटर रहितला। एहिपरि 7टी स्थान में घन कुहुड़ी अर्थात सोनपुर, फुलबाणी, कोरापुट और खोर्धा रे दृश्यमान दूरता 50 मीटर, कटक रे 80 मीटर, अनुगुल रे 100 मीटर और केन्द्रापड़ा रे 150 मीटर थिला। सेही भली 4टी स्थान में मध्यम धरणर कुहुड़ी अर्थात नवरंगपुर और जगतसिंहपुर रे 200 मीटर, भवानीपाटना रे 300 मीटर और पारादीप रे 400 मीटर दृश्यमान हेउथिला। तेबे कोरापुट रे राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा 7.6 डिग्री रेकर्ड करा जायतिला। तेबे एहा थिला आजिर संपूर्ण खबर। तेबे आपनक अंचल रे पाग केउ भली रहिछि ता कमेंट माध्यम रे हमकु जणातु। ब्यूरो रिपोर्ट बी न्यूज ओडिया।